एक गांव में एक आलसी लड़का रहता था। वह रोज देर से उठता और स्कूल मिस करता। एक दिन उसने मजाक में अपने पालतू मुर्गे से कहा, काश तू अलार्म घड़ी बन जाता। रात को सचमुच मुर्गे के पंखों से रोशनी निकली और वह अलार्म में बदल गया। सुबह पूरे गांव में कुकड़ूकू की बजाय अलार्म की तेज घंटी गूंजी। सब लोग हंसते हुए उठ गए। लड़का भी समय पर स्कूल पहुंचा। तब से मुर्गा रोज अलार्म बजाता और गांव का सबसे प्यारा टाइमकीपर बन गया। लोग कहते, जहां मेहनत नहीं वहां जादू भी मदद करता है।